आउज़बल नज़ीम बसमिल्लर गोसेफ़ इंटरटेनमेंट फाइव यूट्यूब चैनल पिरसाजिद हुसैन शाह की जानब से मेरे तमाम सुनने वाले देखने वाले बहन भाइयों असल वरम वक्त उम्मीद करता हूँ कि आप सब अल्लाह के फजल करम से खैरियत से होंगे और ख़ुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे होंगे और दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताली हम सब के नेक और जैज़ मकासद पूरे फ़रमाए और तकलीफ दूर फरमाए और हमें पांच वक्त की नमाज के साथ कुरान पाक पढ़ने की तोहफ़ी का फरमाए मेरे भाइयों और बहनों ज़िंदगी में गम और परेशानियां तो हर इंसान को आती हैं कभी भी इन गमों और परेशानियों से घबराना नहीं चाहिए और ना ही घबराना है जब कोई गम आए कोई परेशानी आए तो अपना सारा गम अपना सारा दुखरा अल्लाह वहूला शरीक को सुनाए इस तरह गमों और परेशानियों के लिए अल्लाह ताला ही हमारे लिए आसानियां पैदा करेगा हमारी परेशानियां ख़त्म करेगा हमारे हर किस्म के मसले मसायल खत्म हो गए क्योंकि जिक्र इराई अनवार की कुंजी है बसीरत का आगाज है और जमाल फितरत का इकरार है खाले के हकीकी से रबे की एक शकल है असूर इलम का जाल है जाकिर के जिक्र में जैद के फिक्र में खालिक अफाक की झलक नजर आती है क्योंकि जिक्र इलाही दरअसल खाल के हकीकी से रबे की एक शकल है आज मैं आपके लिए एक बहुत ही मुजरब और फ़ायदा मंद अमल लेकर आया हूँ जिसको करने की बरक़त से आप अगर किसी से अपनी जो भी परेशानी है करेंगे शेयर करेंगे बात करेंगे इन शह अल्लाह तबारक तप आपके लिए आसानियाँ पैदा करेंगे मुश्किल को तस्वर में लाकर कामयाबी बताने का तरीक़ा बता रहा हूँ नबले बयान और नबिल गुमान मुश्किल के लिए यानी जब हर तदबीर के दरवाज़े बंद हो जाएं, तो इस अमल का कमाल देखें। नमाज फ़जर की सुनतों और फजर फर्जों के दरमियान शुरह फातह इकतालीस मरतबा बसमिल्ल के साथ पढ़ें यानी हर सूरत के साथ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की मीम को अल्हमद की राम के साथ मिलाकर कर मिल मिलमद ला रबिल आलमीन बसमिल्लामान रहीम मिलदिल्लाबिल आलमीन अरहमान रहीम अखिर दरुद शरीफ जो कि दरुद इब्राहिमी है सात बार पढ़ना है जो नमाज में भी पढ़ते हैं अगर किसी सख्त मजबूरी की वजह से नमाज फजर की सुनत और फ़र्ज़ों के दरमियान यह नमाज़ फजर के फ़ौर बाद सुर निकलने से पहले सत्तर बार सुरह फात साहब का तरतीब यानि मीम लाम मिला कर हर दफ़ा बसमीम और अव्ल आखिर दरुद शरीफ सात बार पढ़े इस तरतीब से सत्तर बार नमाज इशा के बाद पढ़े ये तीनों अमल इकट्ठे यानी एक दिन में करने हैं कोई एक नहीं करना उठते बैठते नहाय कसरत तो और नहायत ही कसरत से हर लम्हा हर समात हर इया का नाबदो व्याया का नस्ताइन पढ़ें इतना पढ़ें कि रोज़ाना हज़ारों की तादाद में हो अगर फ़ायदा ज़्यादा चाहते हैं तो 21 दिन में या इकतालीस दिन ईया का ना बदो व ईया का नस्तिन के सिम का सवा लाख एक लाख पच्चीस हज़ार सवा लाख खुद पढ़ें या सिर्फ घर वाले दूसरों को इकट्ठा करके ना पढ़ें इस तरह सवा लाख सवा तीन लाख सवा पाँच लाख जितना ज़्यादा उतना नफा ज्यादा अमल पड़ते हुए खालिश अल्लाह तला की तरफ रजू ध्यान तवज्जो और बेकारी बनकर अमल करें और कामिल यकीन के साथ कि अल्लाह जरूर जरूर मेरी मुश्किल हाल फरमाएगा अपनी मुश्किल का तसवर करते हुए अमल करें चालीस दिन हद नबे दिन पढ़ें और अगर ज़िंदगी भर का मामूल बना लें तो फिर हैरत अंगेज़ मुशाह नसीब होंगे खवातिन मजबूरी के दिन बाद में पूरे कर लें यह नफर भी साथ पढ़ें ये अमल जमी मुश्किल और कामयाबियों के लिए आजमूदा और मुजरब अमल है जब जहरी तदाबीर कारगर ना हो फिर उसका कमाल देखें किसी भी वक्त दिन में या रात में ध्यान तो खजू के साथ दो रकात नमाज नफल पढ़े जैसे कि आम नफल पढ़े जाते हैं यानी सुरह फातह के बाद कोई सूरह मिला लें अगर आसानी और याद हो तो शुरह यासीन हर रकात में पा लें सलाम फेरने के बाद उसी जगह बैठे हुए अल आखिर द्रोशरीफ इब्राहिमी तीन बार और दरमियान में सूर्य यासीन तीन बार पढ़े मतलब दरमियान से मुराद पहले आपने दरूद शरीफ पढ़ना दरूद इब्राहिमी तीन मरतबा फिर आपने यासीन पढ़नी है तीन मरतबा और आखिर में फिर तीन मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ना है ताला आपकी तकबले यकीन मुश्किलात खत्म हो जाएंगी आपकी हर किस्म के जो तदाबीर के दरवाज़े बंद थे वो खुल जाएंगे और आपके घरों में रिश्तेदारों में आपके घरों में आपके बिज़नेस में आपके कारोबार में बरकतें ही बरकतें होंगी क्योंकि अल्लाह वाला शरीक बड़ा गफूर रहीम करीम है दुआ के लिए हाथ उठाएं या रब हम गुनागार हैं बद किरदार हैं ख़ाकार हैं माफ़ी के तलबगार हमें माफ़ फरमा हमारे रिज्क में इजाफा फरमा हमारी परेशानियाँ ख़त्म कर बारे राह जो घरों में बहन बेटियाँ बेटे बैठे उनके नसीब अच्छे कर रिश्ते अच्छे कर जो रूठे में उनके घर आबाद कर बार हमारी दुआएं मंजूर कर ऐसे में अगर कोई गलती हो गई हो कुताही हो गई हो वो माफ़ कर तो आप ही माफ़ करने वाले हो बार हमें अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज न कर बार छोटे बड़े सगीरा कबीरा गुना माफ़ कर बारे ही अपने जात के अलावा किसी का मोहताज न कर बाल अपने जात के अलावा किसी का मोहताज न कर आमीन या रब्बर आलमीन पीर साजिद हुसैन शाह की जानिब से गोसप एंटरटेनमेंट फाइव यूट्यूब चैनल पर आपको वालेकुम शेयर करें सदका जारी है शुक्रिया